रात को अचानक दरवाजे पर खटखटाने की आवाज आई। बाहर देखा तो एक छोटा कुत्ता भीगता हुआ बैठा था। आरव ने उसे अंदर बुलाया, तौलिए से सुखाया और दूध पिलाया। सुबह होते ही कुत्ता खुशी से पूंछ हिलाता रहा। आरव ने उसके गले में टैग देखा, मालिक को फोन किया। मालिक बहुत खुश हुआ। जाते जाते कुत्ता आरव के पैर चाट गया, जैसे कह रहा हो, धन्यवाद दोस्त। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कुत्ता बिस्किट नहीं खाएगा।